ये चिड़िया का घर है, आवास, घोंसला। और ये चिड़िया का पानी पीने का मटका है, इसमें चिड़िया पानी पीती है। और ये एक लोबी टाइप की है चिड़िया, इसमें क्रॉसिंग भी हो सकती है चिड़िया की। हवा के लिए, सुकून के लिए, राहत के लिए चिड़िया इसमें एंट्री मारती है। और जैसे मैंने कहा, चिड़िया का घर और ये पानी पीने का। अच्छा लगता है दोस्तों कभी कभी ऐसी वीडियो बनाकर। शेयर कर दें,